हे दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज क्या है कि हम अपनी चेन का जो रिव्यू है वो करने वाले। मैंने बोला था कि इस चेन के ऊपर एक डेडिकेटेड रिव्यू आने वाला है कि नॉर्मल चेन और इस चेन में क्या डिफरेंस है, क्या डिसएडवांटेजेस है, एडवांटेजेस है, ऐसा सब कुछ इस वीडियो में कवर होने वाला है। और वैसे अब आप सराउंडिंग देख सकते हैं। अभी आए हैं हम ऐसी जगह पे, एकदम मतलब सुंदर सी जगह पे, जहाँ पे एकदम गोल्डन आवर पे है। और गोल्डन चेन का रिव्यू करने के लिए इससे अच्छा जगह शायद ही होगा कहीं पे। तो भाई और बहनों, आज चलो यार दिखाते हैं आपको स्टॉक NS 200 का जो चेन होता है वो कैसा दिखता है। क्लोजअप आइए प्लीज़। और ये है स्टॉक NS 200 का चेन, जिसमें बहुत ज़्यादा डर्ट है। और अगर इसको रेगुलरली साफ़ भी करोगे तो ज़्यादा फ़र्क आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। और अगर आप गोल्डन चेन लगाते हैं, जैसा कि मेरे वाले में लगा हुआ है, वहाँ पे अगर आप चेन को थोड़ा भी साफ़ करोगे तो इतना चमकेगा, उसके बाद आपको लगेगा कि यार चेन नया लगा दिया है, मतलब ऐसा वाला चीज़। लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा कि जो आप चेन लूप इस्तेमाल कर रहे हो वो ब्लैक कलर का मत इस्तेमाल कीजिएगा। जो ट्रांसपेरेंट चेन लूप आता है वो इस्तेमाल करो, या फिर कोई गियर रोल इस्तेमाल करो। तो चलो यार गोल्डन चेन दिखाते हैं। बस ये है NS 200 वाला गोल्डन चेन, और इसमें ये दिखता बहुत अच्छा है भाई, मतलब एक दूर से दिखता है। मतलब अगर आप NS 200 में भी लगाओगे या फिर दूसरे किसी बाइक में लगाओगे, अगर रोलन कंपनी का ही लगा रहे हो जो ये सेम वाला है, तो आपको लुक तो अच्छा मिलेगा। साथ ही साथ आपका जो चेन रस्टिंग का प्रॉब्लम है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। क्योंकि इस ब्रश चेन में क्या होता है कि चेन में कोई रस्ट कभी पकड़ता ही नहीं है। अगर आप लूप कर रहे हो, अगर आपको बहुत कम लूप करते हो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। चेन रस्टिंग की प्रॉब्लम आपको फ्यूचर में नहीं आने वाली है। तो भाई और बहनों, और एक पॉइंट तो मैंने पहला पॉजिटिव पॉइंट बता दिया आपको। अभी सेकंड पॉइंट है कि चेन क्लीनिंग में ये चेन का कोई भी कंपैरिजन नहीं है। मतलब एक सादा कपड़े से भी आप इसको क्लीन कर सकते हो और चेन बहुत ही इजी क्लीन हो जाता है, जो कि इसका डिसएडवांटेज भी है। इसी वजह से इसका लूप भी ज़्यादा देर टिकता नहीं है, लेकिन क्लीन करना बहुत ईजी है। मतलब आप दिन में सिर्फ 5 मिनट लगा के चेन को पूरी तरह से चमका सकते हो, ठीक है। और थर्ड पॉइंट एक और बता देता हूँ कि चेन जो है बहुत ही लो नॉइज़ है, ठीक है। इसका जो सामने का स्पॉकेट है वहाँ पे एक रबर का पार्ट आता है, जो कि किसी भी चेन कंपनी प्रोवाइड नहीं करता है, सिर्फ रोल ऑन को छोड़ के। तो वो चेन के जो रबर पार्ट है उसकी वजह से क्या है कि सामने का जो स्पॉकेट है ना, जो कि अभी ढका हुआ है, अगर मुझे फ़ोटो मिलता है तो मैं उसको अटैच कर दूंगा। अगर वो फ़ोटो देख के आप समझ सकते हो कि अगर वो रबर का पार्ट रहता है तो जो फ्रिक्शन है, जो सडन फ्रिक्शन है लोहे से लोहा घिसने वाला, वो आवाज़ टोटली गॉन हो जाता है। सिर्फ एक झिनझिनाहट वाली आवाज़ आती है, जो कि थोड़ा सा हाई स्पीड जाने पे पहले आपको नोटिस होगा। कुछ दिनों के बाद जब आपको हैबिट हो जाएगा तब वो बिल्कुल नहीं आने वाला है, ठीक है। और एक बहुत अच्छी पॉइंट है ब्रश चेन की। रस्टिंग वाला बात तो मैं बता दिया आपको, रस्टिंग का कोई टेंशन ही नहीं है। लेकिन ब्रश चेन जो है, कंपनी क्लेम करती है, मैं नहीं कह रहा, कंपनी कह रही है कि ब्रश चेन नॉर्मल चेन से 30% ज़्यादा लास्टिंग करता है। मेरा जो पहले का चेन था वो 20,000 किलोमीटर के बाद ही खिंचना चालू हो गया था। किसी का 40 भी चलता है, किसी का 30 भी चलता है। मतलब वो अपने ड्राइवर के ऊपर है और राइडर के ऊपर है, कैसे चलाता है या फिर कितना ज़्यादा चेन के ऊपर पुश करता है। देखो मैं चेन के ऊपर बहुत पुश करने वाला बंदा हूँ। इंजन ब्रेकिंग भी करता हूँ, कभी कभी सडन एक्सेलरेशन भी करता हूँ, लेकिन उतना हार्श नहीं करता। मैं एक एवरेज राइडर हूँ, ठीक है। लेकिन जो लोग हार्श यूज़ करते हैं उनके लिए ब्रश चेन ज़्यादा बेटर है, क्योंकि इसका लाइफ बहुत ही ज़्यादा है। इसका जो प्राइस था, मैंने जो ख़रीदा था बहुत ही चीप में ख़रीदा था, तो 2300 के आसपास ख़रीदा था, ठीक है। एग्जैक्ट रेट मुझे अभी ये सब याद नहीं है, क्योंकि 2 महीने पहले हो चुके हैं और अभी उसका बिल भी मतलब हो चुका है। लेकिन अगर आप कभी भी गूगल पे सर्च करोगे या फिर आप LRL मोटर से लोगे या फिर रोलन के ऑफिशियल वेबसाइट में जाओगे, तो वहाँ पे 2500 के आसपास हमेशा लिस्टिंग प्राइस इसका रहता है। तो अगर स्टॉक चेन आपका NS 200 का जो आता है वो 2000 के आसपास आता है, लेकिन अगर 500 अगर आप एक्स्ट्रा दोगे तो आपको एक्स्ट्रा बहुत सारे बेनिफिट्स मिल रहे हैं। तो ये था आज का चेन का ऊपर मेरा वीडियो, डेडिकेटेड रिव्यू था। अभी कुछ सिनेमैटिक्स हो गए वो आप देख लेना, ठीक है। तो चलो।